हेलो गाइस, ये पल्सर 1N 150 है, जिसमें देखिए आप टिक टिक की आवाज़ आ रहा था। जैसे कई भाई हैं कि जानते हैं कि इसमें अंदर से आवाज़ आ रहा है, सिलेंडर किट बदल देते हैं या अदर भाई कोई काम करने लगते हैं। पहले हम आप इसका खोलेंगे और टॉप पे करके इसका रॉकर का आवाज़ चेक कर लेंगे। रॉकर जैसे देखिए रॉकर का आवाज़ टिक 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 कर रहा है और इसमें नहीं आवाज़ है। टॉप पे करने के बाद ठीक है, टॉप पे कर लेंगे और इसका आवाज़ चेक करेंगे। इसमें जैसे आवाज़ नहीं आ रहा है और इधर वाले से आ रहा है, ये हमारा आवाज़ जैसे रॉकर का होता है। और कई भाई ऐसे होते हैं जो इसको ना चेक करके डायरेक्ट सिलेंडर किट और हेड सारा इंजन इस तरह उतार देते हैं और फिर इंजन का काम करना चालू कर, जिससे कस्टमर का काफ़ी पैसा लॉस हो जाता है। ठीक है, इन चीज़ों को पहले छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान दे देंगे। ठीक है, अगर ये सब ध्यान दे देंगे तो हमारा टाइम भी बचत होगा और पैसे की भी बचत होगी। ठीक है।